لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. محترم حاضرین، کتاب التوحید کا باقاعدہ پہلا چپٹر باب فضل التوحید وما یکفر من الذنوب، یعنی توحید کی فضیلت اور توحید کا گناہوں کے لیے کفارہ ہونا، اس چپٹر کا یہ ہیڈ لائن ہے. یہ باقاعدہ اس کتاب کا کتاب التوحید کا پہلا چپٹر ہے، اور اس کے ضمن میں صاحب کتاب رحمہ اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 82 ذکر کی ہے، جس کی تلاوت کا ابھی میں نے شرف حاصل کیا. رب العالمین فرماتا ہے، توحید کی فضیلت ملاحظہ کیجیے اس آیت میں، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم سے گڑبڑ نہیں کیا، اپنے ایمان پر انہوں نے ظلم کی چادر نہیں ڈالی، یعنی ایمان لانے کے بعد انہوں نے ظلم کا ارتکاب نہیں کیا، تو ایسے لوگوں کے لیے امن ہے. اولئک لہم الامن، تو ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے. وہم مہتدون، اور وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. ایمان لانے کے بعد ظلم نہیں کیا، ظلم کے شکار نہیں ہوئے، ظلم کے مرتکب نہیں ہوئے، تو اللہ نے فرمایا ایسے ہی لوگوں کے لیے امن ہے اور ہدایت. ہدایت دنیا میں ہے اور امن آخرت میں ہے، اور انشاءاللہ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی امن عطا فرمائے گا. دنیا کی صلاح و فلاح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خالص بندگی میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص پیروی میں، اور تمام شر و فساد کی جڑ شرک ہے اور رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی مخالفت ہے. اللہ نے فرمایا کہ اگر ایمان والو امن چاہتے ہو، ہدایت چاہتے ہو، تو ظلم سے پرہیز کرو. صحیح روایت ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے کہ جب یہ آیت کریمہ اتری تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر بہت شاق گزری، بھاری گزری، اور انہوں نے سوچا غیر نبی صاحب کی خدمت میں، اور کہا یا رسول اللہ، بھلا ہم میں سے کس آدمی نے اپنے اوپر ظلم نہیں کیا؟ کون ایسا انسان ہے جس سے گناہ کبھی سرزد نہ ہوا ہو؟ انہوں نے ظلم سے مطلب گناہ سمجھا، جو آدمی گناہ کرتا ہے اپنے نفس کے اوپر شرک کے علاوہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم نے عبد صالح نیک بندے لقمان کا قول نہیں سنا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، میرے بیٹے شرک مت کرنا کیونکہ شرک البتہ سب سے بڑا ظلم ہے. جب جا کر کے صحابہ کرام کی طبیعت کو اطمینان ہوا، اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ اگر آپ مومن ہیں اور ماشاء اللہ شرک سے آپ کا دامن آلودہ نہیں ہے، تو آپ کے لیے امن اور ہدایت کی گارنٹی. دوستو، نہ صرف امن و ہدایت کی گارنٹی، بلکہ ایک گنہگار انسان کے لیے اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک اور بڑی خوشخبری ہے، اس کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. شرط یہ کہ آدمی شرک نہ کرے. سورہ فاطر کی آیت نمبر 32 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ثم اورثنا الکتاب الذین استفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ. ہم نے جن لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا، ان میں ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، ظالم لنفسہ، اپنے نفس پر ظلم کرنے والے، گناہ کرنے والے لوگ، وہ بھی اللہ کے چنندہ بندوں میں، اور کچھ لوگ جن کو ہم نے کتاب کا وارث بنایا وہ مقتصد ہیں، درمیانی رائے اختیار کرنے والے، بڑے گناہوں سے بچنے والے، چھوٹے چھوٹے گناہ ان سے بھی ہو جاتے. وَمِنْهُمْ سَابِقُمْ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو نیکیوں کی طرف سبقت کرنے والے، یہ سب سے اونچے لوگ ہیں.
जिनका अल्लाह ताला ने सबसे बाद में जिक्र किया। बहरहाल साबिकीन बिल खैरात, नेकियों में सबकत करने वाले, बड़े गुनाह और छोटे गुनाहों से बचने वाले लोग, और दरमियानी राह यानी बड़े गुनाहों से बचने वाले या छोटे गुनाह का इर्तिकाब कर जाने वाले लोग, और सबसे तीन नंबर की कैटेगरी में जालिम लिनफ्सिही, जुल्म करने वाले, गुनाह करने वाले, बड़े गुनाह करने वाले लोग, अल्लाह ने सबको चुनिंदा कहा। शर्त यह है कि आदमी शिर्क से बचे तो वो अल्लाह की निगाह में चुनिंदा है, वो जन्नती। लेकिन मुकम्मल अमन और हिदायत के वास्ते, मुकम्मल अमन और हिदायत के वास्ते जरूरी है कि जुल्म की तीन किस्मों से बचा जाए या तीनों किस्मों से बचा जाए। शरीयत के दलायल को जब आप सामने रखेंगे तो मालूम होगा कि जुल्म की तीन किस्में हैं। असल में जुल्म का माना समझ लीजिए पहले, कि जुल्म कहते हैं किसी भी चीज़ को उसके सही मकाम से हटाकर गलत मकाम पर रख देना। हम इसकी मिसाल आम तरीके से ये देते हैं कि टोपी का मकाम सर है, कोई अगर सर से टोपी को उतार के पाँव में रख ले तो जालिम ठहरेगा, वो जूते का मकाम पाँव है उसको उतार करके सर पे रख ले तो जालिम ठहरेगा। शिर्क को और मुशरिक को जालिम इसलिए कहते हैं कि इबादत और बंदगी सिर्फ अल्लाह का हक है, और वो अल्लाह के उस हक को वहाँ से हटा कर अल्लाह के बंदों में तकसीम करता है, अल्लाह के बंदों को देता है, इसलिए वो जालिम हुआ और उसका जुल्म जुल्म अजीम हुआ। अज़लमु ज़ुल्म व अक़बहुल क़बीह, इससे बड़ी कबीह और गंदी कोई चीज ही नहीं है शिर्क। फरमाया कि जुल्म की तीन किस्म है। पहली किस्म यह है कि इंसान अपने नफ्स पर शिर्क करके जुल्म करे, यह जुल्म अजीम है। और आप जानते हैं कि इस जुल्म अजीम का मुर्तकिब अगर इसी जुल्म पर मर गया, शिर्क करता हुआ मर गया, शिर्क अकबर अल्लाह की तरफ बंदगी को फेरना, अल्लाह के अलावा के लिए बंदगी को करना, अल्लाह के अलावा के लिए बंदगी करना, अगर इस अकीदे पे मर गया तो उसकी कभी बख्शाइश नहीं। इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। सूरह निसा में दो मकाम पर यह आयत आई है, आयत नंबर 48 और आयत नंबर 116। अल्लाह रब्बुल आलमीन शिर्क को कभी नहीं माफ़ करेगा, शिर्क के अलावा जिस गुनाह को जिस बंदे से चाहे माफ़ कर दे। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह मायदा आयत नंबर 72 में, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाहि फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहि जन्नता व मावाहु नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। जो शिर्क करेगा अल्लाह ने उस पर अपनी जन्नत को हराम कर रखा है, उसका दायमी ठिकाना जहन्नम, उसका कोई मददगार नहीं। तो सबसे बड़ा जुल्म यह है कि इंसान अपने नफ्स के ऊपर जुल्म करे शिर्क का इर्तिकाब करके, जिसका अंजाम आपने सुना कि अगर आदमी बगैर तौबा के मर गया तो उसकी कभी बख्शिश नहीं होगी, वो दायमी जहन्नमी होगा। और दूसरा जुल्म शिर्क के अलावा गुनाह करना, जैसे बड़ा गुनाह करना, वाजिबात को तर्क करना, हराम कारी करना, हराम का इर्तिकाब करना, ये जुल्म है। वमन यअमल सुअन औ यज़लिम नफ्सहु सुम्म यस्तग़फिरिल्लाह यजिदिल्लाह गफूरर रहीम। सूरह निसा आयत नंबर 100 में अल्लाह कहता है जिसने बुरा अमल किया और अपने नफ्स पर जुल्म किया यानी गुनाह किया, बाबा आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम से गुनाह हुआ, जन्नत में जिस दरख्त के करीब जाने से अल्लाह ने मना किया था, शैतान के बहकावे में आकर उस दरख्त का फल खा लिया, जन्नती लिबास उतर गए, जन्नत से निकाल दिए गए, तो अल्लाह ताला ने कलिमात सिखाए, उसमें भी अपने इस गुनाह का इतराफ़ है, रब्बना ज़लमना अनफुसना, ए रब हमारे, हमने अपने नफ्स पर जुल्म किया, तेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की। तो शिर्क के अलावा दूसरे गुनाहों को भी जुल्म कहते हैं। और एक जुल्म वो होता है जो मुआशरे में ताकतवर गरीब पर, मालदार फ़कीर पर, और इस तरीक़ा से ताकतवर कमज़ोर पर जुल्म व ज़ियादती करता है। मुकम्मल अमन और हिदायत के वास्ते ज़रूरी है कि जुल्म की इन तीनों किस्मों से बचा जाए, शिर्क से बचा जाए, बड़े गुनाहों से ख़ास तरीक़े से बचा जाए, और अल्लाह के बंदों पर जुल्म व ज़ियादती करने से बचा जाए। जब जुल्म की इन तीनों किस्मों से आप बच के जाएंगे अल्लाह के पास, इंशाअल्लाह मुकम्मल अमन और मुकम्मल हिदायत नसीब होगी, सीधे आप जन्नत में जाएंगे। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी में शिर्क तो नहीं है, हाँ बड़े बड़े गुनाह हैं, बंदों पर आपने जुल्म किया है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्ज़ी में है, उसके अख्तियार में है, चाहे तो आपको पहली मरतबा जन्नत में दाखिल कर दे, आपके गुनाहों को माफ़ कर दे, जिन बंदों पर आपने जुल्म किया है उनको कुछ दे दिला के अल्लाह राज़ी कर ले
और आपको जन्नत नसीब कर दे, और चाहे तो आपके बड़े गुनाहों के सबब और बंदों पर जुल्म करने के सबब जिनसे आपने दुनिया में मामला साफ नहीं किया और अपने बड़े गुनाहों से माफ़ी नहीं चाही, अल्लाह चाहे तो इनके एवज आपको जहन्नम रसीद करे। लेकिन आखिर में ज़रूरी है कि आपको अमन और हिदायत मिलेगी, यानी जहन्नम में सजा भुगतने के बाद आप फिर जन्नत की तरफ फेड़े जाएंगे, लाए जाएंगे, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में बड़ा शिर्क नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी में नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह शिर्क अकबर है, बड़ा शिर्क करके मरे, अल्लाह के अलावा के लिए बंदगी करके मरे, अल्लाह के अलावा को हाजत रवा और कुशा समझते हुए मर गए आप, किसी अकीदे पर मर गए, तो अमन और हिदायत 1% भी आपको नहीं होगी, सीधे आपका दायमी ठिकाना जहन्नम होगा, वला याज़ु बिल्लाह। तो यकीनन जो शिर्क से बचा उसके लिए अमन और हिदायत तो है, लेकिन मुकम्मल अमन और हिदायत के वास्ते ज़रूरी है कि शिर्क से बचा जाए, गुनाह कबीर से बचा जाए और इंशाअल्लाह ताला बंदों के ऊपर जुल्म करने से जाए। जब जुल्म की तीनों किस्मों से एक आदमी निट क्लीन अल्लाह के पास जाएगा, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल अमन पाएगा और कहीं उसको कोई खौफ और बला नहीं होगा। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफू वला तहज़रू वअबशिरू बिलजन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून, ऐसे ही लोगों को अल्लाह ताला मौत से पहले दुनिया में जन्नत की बशारत देगा। ये एक आयत करीमा थी सूरह अनआम की आयत नंबर 82, जो बाबु फजल तौहीद वमा युकफ़िरु मिन ज़ुनूब, तौहीद की फजीलत और तौहीद का गुनाहों के लिए कफ़ारा होना, इस चैप्टर के अंदर पहली आयत जिक्र की है। अब इसके बाद साहिब किताब रहमहुल्ला ने दो तीन हदीसें, तकरीबन 4 हदीसें इस बाब में जिक्र की है। ज़रा आप गौर कीजिए, 1 by 1 हदीसों को लेते हैं, उसके बाद चलते हैं। ये ज़रा मौजू इंशाअल्लाह ताला लंबा है और पूरी तवज्जो चाहिए आपकी। हज़रत उबादा बिन सामित अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु से हदीस है, रवायत सही है इनकी, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अकीदे के बाब में ये हदीस रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, नहायत अहम हदीस है अकीदे के बाब। सही बुखारी मुस्लिम की रवायत, उबादा बिन सामित अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत है। हज़रत उबादा बिन सामित कबीले खजरज के थे, बड़े बुजुर्ग सहाबी थे, इस्लाम की तरफ सबकत करने वालों में से थे, कबीला के सरदार थे और माशाअल्लाह बदरी सहाबी, जंगे बदर में शरीक हुए। जो लोग जंगे बदर में शरीक हुए उनका अल्लाह के नज़दीक बड़ा ऊंचा मकाम। इसे ख़ास तरीके से सवाने निगारों ने सहाबा की ज़िंदगी पर जो किताबें लिखी हैं, तो जो बदरी सहाबी थे उनको मेंशन करते कि ये बदर में शरीक थे, क्योंकि इस्लाम की पहली फैसला कुल लड़ाई है और उस जंग में शरीक होने वालों के मुताबिक अल्लाह ने फरमाया एमलू माशे तुम फ़कत गफर तो लकुम, अब इस जंग में शरीक होने के बाद जो गुनाह चाहो करो, मैंने सब तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए। लेकिन अल्लाह पर सहाबा किराम जिनको बद्र में शरीक होने के बाद इतना बड़ा मुजदा मिला हो, इतनी बड़ी खुशखबरी मिली हो, क्या वो गुनाह कर सकते थे? सवाले निगार लिखते कि ये बदरी है, लेकिन सहाबा किराम का जज्बा ईमानी कि अल्लाह ताला को हमारी अदा इतनी पसंद आई कि उसने हमारे गुनाह हमेशा के लिए बख्श दिए, तो अब उनका जज्बा और भी इबादत की तरफ बढ़ा। बहरहाल बदरी सहाबी है, सन 34 हिजरी में मकाम रमला में जो फलस्तीन का एक शहर है वहाँ इन्होंने इंतकाल पाया, गालिबन उम्र 72 साल थी। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब यहाँ से हदीस शुरू होती है, मन शहीद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अन्न ईसा अब्दुल्लाह व रसूलुहु व कलिमतुहु अल्काहा इला मरियम व रूहुन मिन वल जन्नतु हक्कुन वन नारु हक्कुन أدخله الله الجنة على ما كان من العمل وفي رواية أدخله الله الجنة بأي أحد الأبواب الجنة شاء بأحد أبواب الجنة الثمانية شاء أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فضيلة التوحيد ملاحظة كيجيه الله تعالى کے نبی فرماتے ہیں من شهد الله لا إله إلا الله اس میں 5 سنٹنس ہیں ہم ایک ایک سنٹنس کو لیتے ہیں پہلا سنٹنس ہے पहला जुमला मन शहीद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह जिसने गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं वहदहु ला शरीक लहु वो अकेला है उसका कोई शरीक नहीं क्या मतलब हुआ मन शहीद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह का जिसने गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं गवाही के लिए बुनियादी तौर पर ज़रूरी है इल्म जिस बात की आप विटनेस दे रहे हैं उसके मुतालिक आपको इल्म होना चाहिए तो अब माना यह हुआ कि जिसने इस कलमे को ज़ुबान से अदा किया इसका माना समझकर ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या माना है इसको समझकर बोला
और इसके तकाजे को जाहिरन व बातिनन उसने पूरा किया, यानी कलबे का माना समझा और उस माने पर उसका दिल एकदम 100% मुतमईन है, जरा बराबर भी कोई शक नहीं। और फिर उसके मुताबिक जो वो इकरार करता है और जिस अकीदे को उसने दिल में पैवस्त कर लिया है उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारता है, तब उसको ये अहमियत ये फजीलत मिलेगी कि अल्लाह कहेगा जन्नत के 8 दरवाज़ों में से जिस दरवाजे से जाए चला जाए। इस कलमे का माना क्या है? ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद। ला माने नहीं, इलाह माने माबूद, कोई बंदगी के लायक वर्शिप के लायक कोई नहीं है। इतने सारे वर्शिप किए जा रहे हैं, इतने सारों की इबादत की जा रही है, वो सब बातिल है, गलत। यानी ला इलाहा हक्कुन, कोई हक माबूद नहीं है, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के, जितने पूजे जा रहे हैं अल्लाह के सिवा उनको माबूद कहो ही नहीं। और अगर दुनिया उनको माबूद कहती है, काबिल परस्तिश पूजनीय समझती है तो गलत समझती है, बातिल माबूद है वो। इलाह हक, माबूद बरहक सिर्फ एक है, वो है अल्लाह, जिसने तुमको पैदा किया, जो तुमको रोजी देता है, जो तुम्हारी मौत और हयात का मालिक है, जो नफा नुकसान का मालिक है, जिसके हाथ में इज्जत है जिल्लत है। ला इलाहा, तमाम माबूदों की नफी किया आपने, कोई माबूद हक नहीं है, इल्लल्लाह मगर अल्लाह, इबादत सिर्फ अल्लाह का हक है, अल्लाह के अलावा से इबादत की नफी और इबादत को अल्लाह के लिए साबित करना, ये इस कलमे का माना हुआ। अब जब आपने समझ लिया कि इस कायनात में अल्लाह के अलावा कोई भी इबादत के लायक है ही नहीं, तब आपके आपका दिल इस कलमे के माने पर मुतमईन होना चाहिए। अगर दिल में है कि नहीं कोई और भी है इबादत के लायक, तब गया मामला गोल। और जब दिल में आपने इस अकीदे को जगह दे दी, जबान से कलमे का इकरार कर लिया, तो आपकी अमली ज़िंदगी के अंदर कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने एक मक्खी के बराबर भी कोई चीज़ उठाई हो और कहा कि ये अल्लाह के अलावा के लिए, मक्खी के बराबर भी कोई चीज़ उठा के आपने कहा हो ये किसी पीर के लिए, ये गैरुल्लाह के लिए कुर्बान, या आपने अपनी मुसीबत की घड़ी में अल्लाह के अलावा को पुकारा हो, आपकी ज़िंदगी में ऐसा तजाद नहीं होना चाहिए। जिस हकीकत का आपने इकरार किया है, जिस हकीकत को दिल पे जगह दिया है, आपके अमल से भी यही साबित होना चाहिए कि आप बंदगी सिर्फ अल्लाह की करते हैं, आप मुसीबत में परेशानी में सिर्फ अल्लाह को बुलाते हैं, आप भरोसा सिर्फ अल्लाह पर करते हैं, आप मोहब्बत सिर्फ अल्लाह से करते हैं इतनी जितनी की दुनिया में किसी से नहीं करते, आप डरते हैं तो सिर्फ अल्लाह से कि आपको कोई माई का लाल दुनिया में कोई तकलीफ पहुँचा ही नहीं सकता, सिर्फ उतना ही जितना कि अल्लाह ने आपको मुकद्दर में लिखा होगा, कायनात में कोई आपका नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इन यमसस्कल्लाहु वइन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु वइन युरिदका बिखैरिन फला राद्द लिफ़ज़्लिह। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी तकलीफ से तुमको दोचार करना चाहता है, कोई माई का लाल नहीं है जो तुमको तकलीफ से बचा दे, और अगर अल्लाह ताला तुमको खैर से नवाजना चाहता है, भलाई से नवाजना चाहता है, इज्जत अता करना चाहता है, दौलत अता करना चाहता है, कोई माई का लाल अल्लाह की इस फजल को रोक नहीं सकता। ये अकीदा और ये नजरिया होना चाहिए तुम्हारी जिंदगी। ये माना है ला इलाहा इल्लल्लाह का। यही वजह है कि जब मुशरिकीन ने मक्का के सामने कहा गया कुलु ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लहु, ए मक्का वाले कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, कामयाब हो जाओगे। वो अरब थे, मतलब समझते थे कलमा का, क्या समझते थे, क्या यही समझते थे कि अल्लाह के अलावा कोई खालिक नहीं, अल्लाह के अलावा कोई राजिक नहीं? नहीं, हरगिज नहीं। ये तो समझते ही थे ऑलरेडी, पहले से समझते थे कि अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही राजिक है। तो क्या मतलब था ला इलाहा इल्लल्लाह का? वो ये समझते थे कि ला इलाहा का मतलब है कि हमको अपने तमाम माबूदों से रिश्ता तोड़ना पड़ेगा, तमाम बुजुर्गों से रिश्ता तोड़ना पड़ेगा, इबादत का रिश्ता तोड़ना पड़ेगा। जहाँ जहाँ झुकते थे, जहाँ जहाँ न्याज चढ़ाते थे, नजरों न्याज चढ़ाते थे, जहाँ जहाँ हाथ पसारते थे, माथे टेकते थे, अब सबसे बचना पड़ेगा, सिर्फ अल्लाह की तरफ पलटना होगा। अल्लाह, ये मैं नहीं कहता, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि जब आपने कहा ला इल्लाह कहो, तो मक्के वालों ने कहा सूरह साद आयत नंबर 5, अजअल अल आलिहत इलाहु वाहिदन इन हाजा लशयउन उजा। ये शख्स हमसे कलमा पढ़वाता है ला इलाहा इल्लल्लाह का, अरे इसका मतलब जानते हो? इसका मतलब ये है कि तमाम माबूदों की जगह सिर्फ एक माबूद होगा। इस कलमा के पढ़ने के बाद अब एक माबूद ही की अब परस्तिश करेंगे, अब जितने माबूदान थे हमारे सब कट गए।
अरे ऐसा हमसे नहीं होगा भाई, ये तो बहुत तजुब की बात आप करते हैं, हम कलमा नहीं पढ़ेंगे आपका, क्योंकि इस कलमे का मतलब ये कि हमको तमाम अपने रिश्ते नाते तोड़ने पड़ेंगे अपने सालहीन से, अपने औलिया से, अपने माबूदों से जिनकी हम पूजा और परस्तिश करते हैं। उन्होंने क्या मतलब समझा इला का माबूद, कि इबादत के लायक सिवाय अल्लाह की जात के कोई नहीं है, ये आदमी सिर्फ अल्लाह की परस्तिश कराना चाहता है और सब परस्तिशों से हमको रोकना चाह रहा है, हम अपने बाप दादा का दिन नहीं छोड़ेंगे। नहीं था उनको मंजूर, उन्होंने एकदम इनकार कर दिया कुल्लम कुल्ला, कि तुम सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी हमसे कराना चाहते हो इस कलमे के जरिए, हमको ये कलमा मंजूर नहीं, इनकार कर दिया। इलाह का माने पैदा करने वाला, मरने वाला, जिलाने वाला नहीं समझा था, वो तो ऑलरेडी समझ रहे थे कि वो तो अल्लाह ही करता है। हाँ, इबादत में लोगों को जो शरीक कर रहे थे उन्होंने कहा नहीं, वो तो हम करते रहेंगे। और ये सिर्फ मक्के की कौम ने नहीं कहा, हर कौम ने अपने अपने वक्त के नबियों की दावत ला इलाहा इल्लल्लाह का यही जवाब दिया। सूरह आराफ आयत नंबर 70 मुलाहजा कीजिए, हजरत हूद अलैहिस्सलाम जो नूह अलैहिस्सलाम के बाद जस्ट नबी बनाए गए थे, जब उन्होंने अपने कौम के लोगों को कहा कि सिर्फ अल्लाह की बंदगी करो, तो कौम वालों ने कहा अच्छा अच्छा ला इलाहा इल्लल्लाह कहलवाते हो, अजीतना लिनअबुदल्लाह वहदहू व नज़र मा काना यअबुदु आबाउना, तुम इसलिए आए हो कि हम सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी करें और अपने बाप दादा के मजहब को छोड़ दें, उन माबूदों को छोड़ दें जिनको हमारे बाप दादा पूजते थे, एक अल्लाह की बंदगी कराने आए हो। नहीं नहीं, ये नहीं होगा, जाओ जो अजाब लेकर आना है आ जाओ, लेकिन हम अपने बुजुर्गों को नहीं छोड़ सकते, ये माना था। अल्लाहु अकबर। सूरह साफ़ात आयत नंबर 35-36 पढ़िए, इन्नहुम कानू इज़ा क़ीला लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून व यकूलूना इन्ना लतारिकू आलिहतना लिशायरिन मजनून, जब इनको कहा जाता है मक्के वालों को कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, तो ये इस्तिकबार करते हैं, तकब्बुर करते हैं और कहते हैं कि किसी दीवाने मजनू और शायर की वजह से हम अपने बुजुर्गों को छोड़ दें, अपने माबूदों को छोड़ दें। नऊज़ु बिल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर और दीवाना हो, कहते थे कि किसी शायर और दीवाने की वजह से हम अपने माबूदों को छोड़ दें। तो उन्होंने समझ लिया कलमे का मतलब, कि कलमे का मतलब यह है कि जुमला इबादत अल्लाह के लिए खास करनी पड़ेगी। लेकिन मुझे माफ़ कीजिए, बड़े दर्द के साथ ये कहता हूँ कि आज उस उम्मत के अंदर हजारों नहीं लाखों इंसान आपको ऐसे मिलेंगे जो कलमा तो पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह का, या तो उसका माना नहीं समझते या माना समझ करके उसके अमली तकाजे पूरा नहीं करते, न जाने कहाँ कहाँ जमीने नयास देखते हैं, वो किस किस के दर की जबासाई करते हैं और कहाँ कहाँ हाथ पसारते हैं, और फिर भी कहते हैं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं और हम मुसलमान हैं। मुझे कहने दीजिए अल्लाह की कसम के ऐसे लोग जो अल्लाह के अलावा की परस्तिश भी करते हैं और फिर कलमा पढ़ते हैं, कसम अल्लाह पाक की उसके घर में कह रहा हूँ कि इनकी जहालत मुशरिकीन मक्का की जहालत से बढ़ के। कोई आदमी न कहे ला इलाहा इल्लल्लाह, ये उसकी अपनी मर्जी है, न कहे, लेकिन कोई ला इलाहा इल्लल्लाह कह करके उसके खिलाफ करे किसी खुले हुए काफिर से, ये मुर्तद जो कलमा पढ़ के भी मुसलमान नहीं है, ये ज़्यादा खतरनाक है। इनकी जहालत, इनका शिर्क अहले मक्के के शिर्क से बढ़ा हुआ है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने गवाही दी इल्म और यकीन की बुनियाद पर कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो अकेला है, अपनी ज़ात में, अपनी सिफात में, अपने अफ़ाल में जो कायनात में वो कर रहा है, और तुम सबकी बंदगी का अकेला मुस्तहिक़ है, अगर ये गवाही तुमने दी जैसी कि देनी चाहिए जो अभी आपने समाअत फरमाया। और उसके बाद दूसरा सेंटेंस है वह अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और जिसने ये गवाही दी मन शहीद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और इस बात की गवाही दी इल्म की बुनियाद पर पूरे यकीन के साथ, विश्वास के साथ, पूरे फित के साथ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल, अल्लाह के बंदे हैं। बंदे का मतलब, अब इसका मतलब ममलूक, सर्वेंट, अल्लाह के सर्वेंट, अल्लाह के बंदे ममलूक हैं, गुलाम हैं, इबादत गुजार हैं, न वो रब हैं न वो इलाह हैं, रुबूबियत और इलाहियत के अंदर शरीक नहीं है अल्लाह के साथ। उलूहियत और रुबूबियत तो सिर्फ अल्लाह का हक, वो रब है, वो इलाह है, वो माबूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द हैं, गुलाम हैं, अब्दे मुकर्रब हैं, और साथ साथ अल्लाह के रसूल हैं, मैसेंजर हैं, अल्लाह का पैगाम दुनिया वालों तक पहुंचाने हैं, लास्ट प्रोफेट हैं, लास्ट मैसेंजर हैं, आखिरी पैगंबर। कितना ज़बरदस्त अकीदा है इफरात और तफरीत के दरमियान का। उनको गुलाम मानो, अब्द मानो, माबूद मत बनाओ, उनको हाजत रवा मुश्किल कुशा न समझो।
जिस तरह तुम हम अल्लाह के मोहताज हैं वैसे ही वो भी अल्लाह ही के मोहताज थे। वो आबिद हैं, माबूद नहीं। वो मरजूक हैं, राजिक नहीं। वो ममलूक हैं, मालिक नहीं। तुमने क्यों अल्लाह की उलूहियत और रुबूबियत में उनको शरीक कर लिया? उनको उनके हक से आगे मत बढ़ाओ। जैसे ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जात में गुलू करके उनको अल्लाह बना दिया, इब्नुल्लाह बना दिया, या तीन का तीसरा बना दिया। खबरदार अपने नबी की शान में गुलू मत करना, ऐसा गुलू जो ईसाइयों ने किया। उनका मकाम यही है कि वो अल्लाह के बंदे हैं, ऐसी बंदगी की कि कायनात में किसी ने वैसी बंदगी अल्लाह की नहीं की। ये तो वो वस्फ है जिस वस्फ में आप तमाम मखलूक से बढ़ गए। वो रसूल हो और आप अल्लाह के रसूल हैं, आम इंसान भी नहीं है, बंदे हैं लेकिन आम इंसानों से मुमताज रिसालत के एतबार से कि अल्लाह ने आपके ऊपर रिसालत का ताज रखा है। आपके पास अल्लाह का कलाम उतरता है, आप रसूल हैं। और आप रसूल इसलिए बनाए गए हैं, या कोई भी रसूल इसलिए बनाया जाता है कि अल्लाह की इज्न से, अल्लाह के हुक्म से उसकी पैरवी की जाए। तो आप रसूल हैं का मतलब ये कि हम आप पर ईमान रखते हैं कि आप अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। आपकी तमाम बातों की तस्दीक करते हैं, जिन बातों की आपने खबर दी है हम उसकी तस्दीक करते हैं कि एकदम 100% आपने सही कहा। आपने जो हुक्म फरमाए हैं उस हुक्म को बजा लाना, आपने जिन चीज़ों से रोका है उन चीज़ों से रुक जाना। और जब आप अल्लाह की तरफ से बोलते हैं, दीन के मामले में अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलते, तो आपके फरमान के होते हुए हम आपकी रसालत का कलमा पढ़ने वाले लोग इंशाअल्लाह कभी दूसरे के कौल को आपके कौल पर मुकदम भी नहीं कर सकते। जब नबी सल्लम का फरमान आ जाएगा सब का फरमान ड्रॉप होते हुए मुस्तफा की गुफ्तार मत देख किसी का कौल व किरदार। जब नबी सल्लम का फरमान आ गया तो अब किसी के क्या फतवे को, मसले को देखना। और अल्लाह की बंदगी उसी तरीके पर करना है जो तरीका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते गए। क्योंकि अल्लाह की बंदगी अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हटकर हम करेंगे तो हमारा अमल ज़ाया और बर्बाद हो जाएगा, हम बिदअती ठहरेंगे। नबी सल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की रवायत है, मुआयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहु रद्द। जिसने भी कोई ऐसा अमल किया जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरा ऑर्डर नहीं है, वो अमल मर्दूद है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानने का मतलब यह है कि आप पर ईमान लाएं, आपकी खबरों की तस्दीक करें, आपके हुक्मों को बजा लाएं, आपकी मना करदा चीज़ों से बाज रहें, आपके कौल पर किसी के कौल को मुकदम न करें, और अल्लाह सुबहान तआला की बंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक करें। ये शहादत गहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, जबान से कह भी दिया ला इलाह तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। आसान समझते हैं ला इलाहा की गवाही को, अब मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही को आसान समझते हैं। जन्नत के 8 दरवाजे यूं खुल जाएंगे। जिसने इल्म, यकीन और सदाकत की बुनियाद पर गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं माबूद है, दिल में इस अकीदे को पुख्ता रखा, अमल से इसको साबित किया कि कैसे भी कड़वे कसैले हालात आए उसने सिर्फ या अल्लाह कहा, या फुला नहीं कहा। और जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को हिरज़े जाँ बनाया और आपकी सुन्नत पर, आपकी शरीयत पर अमल किया। वो बात अब इन सामिद की हदीस चल रही है, तीसरा जुमला, वो अन ईसा अब्दुल्लाह व रसूलुहु व कलिमतुहु अल्क़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ भी दुनिया बड़ी कन्फ्यूज़न में मुब्तला है। यहाँ भी इफ़रात व तफरीत, गुलू और तनकीस से पाक अकीदा इस्लाम ने पेश किया है। हम मुसलमान इस बात की गवाही देते हैं कि हज़रत ईसा अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के रसूल हैं, अब्दुल्लाह हैं, रसूलुल्लाह हैं। अब्दुल्ला का मतलब अल्लाह के बंदे हैं, यानी माबूद नहीं है, रब नहीं है, अल्लाह नहीं है, इब्नुल्लाह नहीं है, तीन के तीसरे नहीं है, ओबीडियंट हैं, ओबीडियंट ऑफ अल्लाह, अब्द हैं, अल्लाह के गुलाम हैं, माबूद नहीं है। नसारा कहते हैं अल्लाह है, नहीं वो अल्लाह नहीं हो सकते, इब्नुल्लाह भी नहीं हो सकते, क्योंकि अल्लाह ताला की शान के खिलाफ है कि वो अपने लिए बीवी बनाए, अपने लिए औलाद बनाए। मा कान लिल्लाह यत्तखिज़ वलद, अल्लाह ताला को ज़ेब नहीं देता कि वह औलाद बनाए। वक़ुल अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क। तमाम तारीफ़ उस अल्लाह के लिए जिसका कोई औलाद नहीं, जिसका कोई पार्टनर नहीं। तो हज़रत ईसा अब्द हैं, बंदे हैं, ना ऐसा जैसा कि नसारा का मानना है कि वो अल्लाह है, इब्नुल्लाह है, या सालिसु सलासा नऊज़ु बिल्लाह, तीन के तीसरे। और माशा अल्लाह वो रसूलुल्लाह भी हैं, अल्लाह के रसूल हैं, ना ऐसा जैसा कि यहूदी उनको कहते हैं कि
कि ये नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह वलदुल बगी ज़िनाकारी से पैदा हुआ, ज़ानिया की औलाद है, नऊज़ुबिल्लाह वलदुल ज़िना है नऊज़ुबिल्लाह। ये कहते यहूदी, कितनी तरक्की करते हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की। देखिए दोनों दो किनारे पर है, ईसाई कहते हैं अल्लाह है इब्नुल्लाह है, यहूदी कहते कि नहीं वो वलदुल ज़िना नऊज़ुबिल्लाह। इनके इस अकीदे से भी नऊज़ुबिल्लाह, ईसाइयों के और यहूदियों के इस गुस्ताखी से भी नऊज़ुबिल्लाह। वो है क्या? अल्लाह के बंदे और उसके रसूल है। खुद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जो कहा था अपनी कौम से जब वो माँ की गोद में थे, शीरखाड़ी का आलम था, अभी नौजाइदा थे, कहा इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिया, कहा मैं अल्लाह का बंदा हूँ, इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब, उन्होंने मुझे किताब दी है, व जअलनी नबिया और नबी बनाया है। ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने गहवाड़े मादर में बयान दिया था। पैदाइश कैसे हुई उनकी, इसका अकीदा आगे आ रहा है। वकलिमतुहु अल्काहा इला मरियम, हजरत ईसा अल्लाह के कलमे से पैदा हुए हैं, जो कलमा अल्लाह ने मरियम के जिस्म पे डाला। अल्लाह ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम को कुन हो जा, बी हो जा, ईसा हो जा, ईसा हो गए। तो अल्लाह का कलमा क्या हुआ? कुन, काफ नून कुन, ये अल्लाह का कलमा हुआ। और इस कुन से हजरत ईसा क्लान हो गए। तो कलमा हुआ कुन, कलमा अल्लाह ताला का कलमा, अल्लाह की सिफत, गैर मखलूक। और उस कुन से ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए मखलूक। इनको डेथ होनी है, अल्लाह अपनी तमाम सिफतों के साथ एवरग्रीन है, उसको कभी मौत नहीं होगी। इसलिए यह कहना कि अल्लाह के कलमा है वो अल्लाह का कलमा नहीं है, अल्लाह के कलमा से पैदा हुए। लेकिन चूंकि उनकी पैदाइश कोई मामूली नहीं है, बड़े ऊंचे दर्जे के आदमी है वो, इसीलिए उनको कलिमतुल्लाह अल्लाह का कलमा कहा जा रहा है। गोया अल्लाह का कलमा नहीं, अल्लाह के कलमा से वजूद में आने वाले, क्रिएटेड बाई कलिमतुल्लाह कुन, अल्लाह के कलमा कुन से वजूद में आने वाले, वजूद में आ गए। ये है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। व रूहुम मिन, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की पैदा करदा रूहों में से, एक रूह हमारे लिए पैदा की, एक रूह आपके लिए पैदा की, तमाम मखलूकात की अल्लाह ने रूहें पैदा की, तमाम इंसानों की रूह पैदा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, पीठ पर हाथ दिया, तमाम मखलूक क़यामत तक जो उनकी औलाद आने वाली है, मर्द औरत, सब वजूद में आ गए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की भी आत्मा रूह बनाई थी। जब ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा, हज़रत जिब्रील को वो रूह दी, कहा इस रूह को लीजिए जाकर के गरेबान में फूंक मारिए मरियम के, और ये रूह चली जाएगी उसी रास्ते से रहम के अंदर जिस रास्ते से आम इंसानों की पैदाइश में माँ और बाप के नुतफे का फर्टिलाइजेशन होता है, उस रास्ते से होकर के ये रूह चली जाएगी रहम के अंदर, और हज़रत ईसा अपने वक्त वजूद में आ जाएगी। और वही हुआ। तो अल्लाह ताला के कलमा से पैदा हुए, अल्लाह ताला की पैदा करदा रूहों में से एक रूह है, नहीं ये नहीं कि अल्लाह की रूह उनके अंदर है, नऊज़ु बिल्लाह। ऐसे ये चार बातें बताई गई हैं। और मुस्लिम शरीफ के अंदर एक लफ्ज़ है वबनु अमते ही, और हज़रत ईसा अल्लाह की बंदी मरियम के बेटे हैं, जिनको अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा किया अपनी कुदरत से। कितना ज़बरदस्त अकीदा है बताइए। एक तरफ गुरू देखिए ईसाइयों का, और एक तरफ तनकीज देखिए, बदतमीजी देखिए यहूदियों की, और एक तरफ इस्लाम का नज़रिया और अकीदा देखिए, जिसने ये सब गवाही दी। और उसके बाद आगे है वल जन्नतु हक्कुन वन नारु हक्कुन, और इस बात की भी गवाही दी कि जन्नत हक है और जहन्नम हक है। हमने जन्नत तो नहीं देखी है, लेकिन कुरान और हदीस में है, इसलिए है। कुछ बिदअती फ़िरका कहता कि अभी है नहीं, तब होगी, क़यामत के दिन होगी, नहीं है, ऑलरेडी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत जहन्नम की सैर की है। जन्नत दारे करामत है, मुत्तकियों का ठिकाना है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह हदीद आयत नंबर 21 में, वसाबिकू इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा कअर्ज़िस समाई वल अर्ध उइद्दत लिल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही। उस जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई आसमान और ज़मीन की वसअतों के लिए हुई है। उइद्दत लिल्लज़ीना, जो तैयार की गई है, उइद्दत ऑलरेडी तैयार की गई है, प्रिपेयर्ड है, तैयार करदा है, मुज़य्यन है, सवारी हुई है, बना सवार करके अल्लाह ने उसको सजा कर रखा हुआ है। किसके लिए? उन लोगों के लिए जो अल्लाह पर उसके रसूलों पर ईमान लाने वाले। और जहन्नम भी ऑलरेडी तैयार करदा है,
یعنی کہ قیامت کے دن وجود ہوگا اس کا. اللہ رب العالمین سورہ بقرہ آیت نمبر 24 میں فرماتا ہے فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اس جہنم سے بچو, اس جہنم سے بچنے کی تیاری کرو جس جہنم کا آئندن انسان اور پتھر ہوں گے, جو کافروں کے لیے آلریڈی تیار کر دی گئی ہے, پیدا کر دی گئی ہے. تو جنت اور جہنم مخلوقتان دونوں پیدا کر دی گئی. جب آپ نے ان باتوں کی گواہی دی تب اللہ کے نبی فرماتے ہیں ادخلہ اللہ الجنت علی ما گران, اس کا جیسا بھی کچھ عمل ہوگا, غور کیجئے, اس کا جیسا بھی کچھ عمل ہوگا اللہ اس کو جنت میں داخل کرے گا. یا یہ کہہ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا اور عمل کے اعتبار سے اس کو گیلری دے گا جنت کے اندر. اور ماشاء اللہ جو ایمان اور یقین کے ساتھ اللہ کو اللہ سمجھے اور رسول کو اللہ کے رسول سمجھے, ایمان و یقین اور اخلاص کی بنیاد پر گواہی دے گا, کوئی وجہ نہ ہے کہ اللہ کی بندگی نہ کرے, کوئی وجہ نہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی نہ کرے, تب جا کر کے اس کو یہ اپرچونیٹی مل رہی ہے. زبردست بشارت ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جائے. حدیث بخاری مسلم کی, اور امام محمد بن وہاب تمیمی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی چیپٹر میں, اس کے بعد ہی, اس حدیث کے بعد, عبادہ بن صامت کی حدیث کے بعد, اتبان بن مالک انصاری رضی اللہ عنہ کی ایک لمبی حدیث کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا نقل کیا, وہ بھی دیکھیے زبردست فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ دخل یبتغی بذلک وجہ اللہ. غور فرمائیے, اللہ تعالی نے جہنم پر حرام کیا ہے اس شخص کو, اللہ تعالی نے جہنم پر حرام کیا ہے اس شخص کو جو لا الہ الا اللہ کہتا ہو, یبتغی بذلک وجہ اللہ, اور اس کو کہہ کر کے اللہ کی رضا چاہتا ہوں. لا الہ الا اللہ کے کہنے والے کے لیے اللہ نے جہنم کو حرام کر دیا. کیا صرف زبان سے کہنے والے کے لیے؟ اگر بات صرف اتنی آسان ہوتی تو مکے والے زبان سے کہہ دیتے, چلو کیا کرنے کا, جو کرنا ہے تو کریں گے ہی, جہاں جو نظر و نیاز چڑھانی ہے تو چڑھائیں گے, صرف زبان سے کہنے کی بات ہے بھائی. لیکن کہنا زبان سے کہہ دینے سے کیا ہوگا, جب تک کہ بات دل میں اتری نہ ہو اور جب تک کہ عمل کے قلب میں ڈھلی نہ ہو. اور دیکھیے معمولی شرط نہیں ہے, یبتغی بذلک وجہ اللہ, جو لا الہ الا اللہ کہتا ہو اور اللہ رب العالمین کی رضا چاہتا ہو. کیا صرف زبان سے کلمہ پڑھ دینے سے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے گی؟ آپ زبان سے کلمہ پڑھیے شرک کا کام کیجیے, آپ زبان سے کلمہ پڑھیے واجبات اور فرائض کو ترک کر دیجیے, آپ زبان سے کلمہ پڑھیے بدعت کے کام کیجیے, کیا اللہ کی رضا اور خوشنودی کبھی حاصل ہوگی؟ قسم اللہ کی نہیں حاصل ہوگی. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ یہ شرط پہاڑ سے زیادہ وزنی ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ صرف لا الہ کہنے والے کے لیے اللہ نے جہنم کو حرام کر دیا. نہیں, یبتغی بذلک وجہ اللہ, ایسا کہنا جس سے اللہ راضی ہو جائے, اور اللہ صرف زبانی جمع خرچ سے راضی نہیں ہوتا جب تک کہ آپ کا ایمان, آپ کا عمل درست ہو, توحید کے اوپر مبنی نہ ہو. اور یاد رکھیے, جہاں کہیں بھی حدیث آئی ہے جس نے اللہ کی گواہی دی وحدانیت کی, جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دی, جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوا, ان تمام حدیثوں کا مطلب یہی ہوگا کہ آدمی کلمہ پڑھے اب بغیر عمل کیے ہوئے مر جائے. ابھی کوئی مشرک آئے اور کلمہ پڑھے, آپ کے سامنے معنی مطلب سمجھا دیا, کیا تقاضا ہے بھائی اس کلمے کا, اب مندر میں نہیں جانا, اب بتوں کے سامنے نہیں جھکنا, اب قبروں کے سامنے نہیں جھکنا, ساری بات بتا دیا, ہاں پانچ وقت کی نماز پڑھنا ہوگا, ساری کچھ بات بتا دیا, الحمدللہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا, اب پڑھنے کے بعد دو گھنٹے کے بعد 10 بجے کلمہ پڑھا تھا, ظہر کی نماز سے پہلے پہلے اس کی موت ہوگی, ڈیتھ ہوگی. ایک نماز بھی اس نے اللہ کے لیے نہیں پڑھی, سیدھے جنت میں جائے گا, کیونکہ توحید کا کلمہ نے اس کے سارے گناہ کو, پچھلے گناہ کو دھل دیا, اب یہ بغیر عمل کیے ہوئے جنت میں گیا, کیونکہ عمل کا موقع ہی نہیں ملا اللہ. تو اتنی حدیثیں ایسی آپ کو ملے, کہیں بھی پڑھیے گا, ایک اصول دے رہے ہیں شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ کہ اگر اس طرح کی حدیث آئے کہ لا الہ پڑھا جنت میں گیا, لا الہ پڑھا جنت میں گیا, تو یہ سمجھو گے کہ پڑھا اور مر گیا فوراً, تو اس کے لیے یہ خوشخبری ہوئی, یا نہیں تو پھر بڑی بوجھل شرطوں کے ساتھ ہوگا وہ معاملہ کہ پڑھا ہوگا اس طور پر کہ اللہ راضی اور خوش ہو جائے. اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف زبانی کلمہ پڑھنے سے راضی نہیں ہوگا جب تک کہ ایمان و عمل کے قلب میں, آپ کا ایمان عملی قالب میں ڈھلا ہوا ہونا ہو. اللہ, ایک حدیث ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی, سرسری طور پر گزرتے ہیں. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے گزارش کی علمنی شیئن اذکروک و بہ و ادعوک, اے اللہ مجھ کو کوئی ایسا کلمہ سکھا کہ جس کے ذریعے میں تجھ کو یاد کروں, ورد و وظیفہ پڑھوں اس کلمے کا, اور اس کلمے کے واسطے سے, وسیلے سے تجھ سے دعا مانگوں, وہ ادو کا بھی, اور اس کے ذریعے تجھ کو پکاروں.
तो अल्लाह ताला ने फरमाया, قال الله تعالى قل يا موسى لا اله الا الله موسى لا اله الا الله حضرت موسی علیہ السلام کو تعجب ہوا قال كل عبادك يقولون هذا يا الله تو سب تیرے سب بندے پڑھتے ہم نے تو اپنے لیے اسپیشل مانگا تھا کچھ انسان کی فطرت ہوتی ہے وہ ایسی ہی چیز کو پا کر کے بہت خوش ہوتا ہے جو کسی کو نہ ہو جو کسی کو نہ ہو اس کو پا کے خوش ہوتا ہے اگر سب کے پاس ہے بہت خوشی نہیں ہوتی اگر جواہر مل جائے لالو گوہر مل جائے بہت خوشی ہوگی لیکن گیہوں مل جائے ایک بوڑا ایک تھیلی گیہوں کی مل جائے نہیں خوشی ہوگی اللہ کا کرم دیکھیے کہ ہیرے جواہرات کی بہت دنیا میں بہت لوگوں کو ضرورت نہیں ہے لیکن گیہوں کی ضرورت ہے نمک کی ضرورت ہے پانی کی ضرورت ہے اس لیے جہاں چاہو گیہوں نمک پانی مل جائے گا چونکہ ساری مخلوق کو کلمہ لا الہ الا اللہ کی ضرورت ہے اسی کلمے کے لیے کائنات کو اللہ نے پیدا کیا ہے اپنی وحدانیت کے لیے اس لیے اس سے زیادہ کوئی اور اچھا کلمہ کیا ہو سکتا تھا کوئی بھاری بھرکم کلمہ آپ کے لیے کہیں ہیرا جواہر دے دیں آپ کو ہیرا دے دیں گے اور لوگ ہیرا کہاں سے لائیں گے اور فرمایا کہ لا الہ الا اللہ کی عظمت کو سمجھنا ہے سنو لو ان السماوات السبع وآمرهن غیری ساتوں آسمان اور اس میں کی بسنے والی مخلوقات سوائے میرے اس کا مطلب کہ اللہ کہاں ہے آسمانوں کے اوپر سات آسمان کے اوپر عرش پر بلند ہے ساتوں آسمان اور اس کی مخلوقات سوائے میرے اور ساتوں زمین زمین بھی سات طبق ہے ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو موسیٰ اور لا الہ الا اللہ کو ایک پلڑے میں رکھ دو لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہو جائے گا کیا یہی کلمہ جو کلمہ پڑھتا ہو آدمی اور لٹاتا ہو تازیوں پر قبروں پر اللہ کے علاوہ پر اپنی توحید کو قربان کرنے والا آدمی یہی کلمہ ساتوں آسمان اور زمین سے بوجھل ہو جائے گا اللہ کے لیے سینے پر ہاتھ دے کر کے اللہ کے لیے قیامت کے دن جواب دہی کے احساس کے ساتھ جواب دینا ایسا کلمہ کہ جس کے کہنے کے بعد آدمی شرک کرتا ہو قسم اللہ کی دو کوڑی کا بھی نہیں وہ ساتوں آسمان اور اس کی مخلوقات اور زمین اور اس کی مخلوقات ایک پلڑے میں اور کلمہ لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں اور پھر بھی لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے بوجھل ہو جائے کیونکہ بھاری پلڑا جھک جاتا ہے ہلکا پلڑا اٹھ جاتا ہے حدیث کی سند میں اہل علم نے کلام کیا ہے اس حدیث کو امام بیہقی نے اور امام حاکم نے نکالا ہے حاکم نے صحیح کہا ہے لیکن دوسرے علماء نے حدیث کی سند کو کمزور کہا ہے لیکن الحمدللہ اسی مضمون کی ایک دم 100% اسی مضمون کی حدیث صحیح حدیث مسند احمد میں ہے اور امام بخاری کی ادب المفرد میں ہے اور وہ حدیث عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو اس کی موت کے وقت کہا تھا کہ اے بیٹا کہہ دے لا الہ الا اللہ اے بیٹا اگر ساتوں آسمان اور اس کی مخلوقات اور زمین ایک پلے میں ہو اور کلمہ لا الہ الا اللہ ایک پلے میں ہو بیٹا کلمے کا پلہ جھک جائے گا اور اگر زمین و آسمان اس طریقہ سے راؤنڈ شیپ میں بند ہو تو لا الہ الا اللہ کی کیل اس کو پار کر کے نکل جائے گی زمین آسمان ایک دم حلقہ مبہما ہو ایک دم راؤنڈ شیپ میں سے بند ہو لا الہ الا اللہ کا ہتھوڑا اس کو پھاڑ دے گا اتنا پاورفل ہے لا الہ الا اللہ یہ حدیث صحیح ہے ایک دم مفہوم وہی ہے اس لیے میں نے تشریح کر دی اس کی آپ کو اور ٹھیک اسی سے ملتی جلتی روایت ترمذی میں حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کی روایت جو میں نے آپ کو مسند احمد کے حوالے سے پیش کی ترمذی میں ایک روایت ہے ایمان تازہ ہو جائے گا قیامت کے دن نبی صاحب نے فرمایا میرے ایک امتی کو پکارا جائے گا علی رؤوس الخلائق تمام مخلوق موجود ہوگی اولین آخرین سب موجود ہوں گے اولین و آخرین سب موجود ہوں گے وہاں میرے ایک امتی کو پکارا جائے گا فلاں ہے حاضر ہو جیسے عدالت میں آواز پائے گا اللہ رب العالمین اس کے سامنے اس کے گناہوں کا 99 دفتر پھیلائے گا اور ایک ایک دفتر یقین مانو حدیث میں ہے کہ ایک ایک دفتر جہاں تک انسان کی نگاہ کام کرتی ہو اتنا لمبا اور اتنا موٹا 99 دفتر گناہوں کے ہیں رب تعالیٰ پوچھے گا کہ تو ان گناہوں کے دفتروں میں سے کسی گناہ کا انکار کرتا ہے کہ نہیں یا رب نہیں یا لا یا رب نہیں سب میرے ہی کیے ہوئے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تیرے پاس کوئی عذر ہے تیرے پاس کوئی نیکی ہے جس کو تو پیش کرے فیہاں پر رجل آدمی خوف زدہ ہوگا کیا پیش کرے کہا نہیں میرے پاس کچھ نہیں ہے نتھنگ اللہ کہے گا نہیں بلا ان لک عندنا حسرۃ ہاں ہاں تمہاری ایک نیکی میرے پاس ہے اور آج ظلم نہیں ہوگا عدل کا ترازو لگا ہوا ہے دیکھو ابھی تولتا ہوں میں تیری نیکی کو ایک چٹ نکالا جائے گا پرزا چھوٹا سا پرزا جس پر لا الہ الا اللہ لکھا ہو حیران ہو کے کہے گا یا رب
माहाजीर बताका इन हद सिजिल्लात, इन 99 दफ्तरों के सामने इस छोटे से पुर्जे की क्या हैसियत है। अल्लाह कहेगा भी देखो, तराजू के एक पल्ले पर 99 रजिस्टर गुनाह के रखे जाएंगे, एक पल्ले पर कलमे का जो चिट रखा जाएगा, जब उठाने का हुक्म होगा चिट वाला पुर्जा और उसका पल्ला झुक जाएगा और 99 दफ्तर का पल्ला हल्का होकर के उठ जाएगा। यह है तौहीद की फजीलत। शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ऐसा पुर्जा तो सब मोमिन के पास होगा, सब मुसलमान के पास होगा, जो यहां वहां झुकता होगा सबके पास ये पुर्जा होगा, लेकिन किसी के पुर्जे में इतना दम नहीं। उसके पुर्जे में इतना दम क्यों हो गया? क्योंकि उसके ईमान में, उसके दिल में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद इस दर्जे पुख्ता थी, वो अपने इकरार भी इतना सच्चा था और इतनी यकीन के साथ वो कलमा कहता था कि उसकी जिंदगी में कभी भी उसका सर कहीं अल्लाह के अलावा नहीं झुका। बदअमल जरूर रहा लेकिन उसने शिर्क नहीं किया, इस कदर यकीन और इखलास रहा होगा। अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, तुम देखते नहीं एक ही अमल होता है, दो अमलों की सूरत एक ही जैसी होती है लेकिन दोनों के दरमियान आसमान जमीन का फर्क होता है। तुम देखते नहीं दो स्टूडेंट बैठे हुए हैं, एक ही सब्जेक्ट के पढ़ने वाले लड़के हैं, एक ही वक्त में स्टडी के लिए बैठते हैं, एक ही टीचर उनको पढ़ाता है, एक ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट करता है, एक को कोई रैंक नहीं आता। एक आदमी आपके बगल में नमाज पढ़ रहा है, आप भी नमाज पढ़ रहे, क्या मालूम आपको कि आपकी नमाज का क्या वैल्यू लगेगा अल्लाह के यहाँ? अब वो जो बंदा पढ़ रहा है उसकी नमाज का क्या वैल्यू लगेगा? तो ईमान, यकीन, इखलास इस दर्जा कवि था उसका कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके तौहीद की बरकत से उसके 99 दफ्तर को हल्का कर दिया। और आखिरी हदीस इस चैप्टर की इंशाल्लाह, जिसको हम 5-7 मिनट में कवर करेंगे, तिर्मिज़ी की रवायत है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, ये खादिमे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल नबी साहब की ज़िंदगी में, मदीने की ज़िंदगी में खिदमत की, और अल्लाह ताला के नबी ने दुआ फरमाया, अल्लाहुम्मा अक्सिर माल हु वलद हु, अल्लाह इनके माल में, इनकी औलाद में बरकत ता फरमा। तो माल इतना था कि मदीना में इनसे बड़ा कोई मालदार नहीं था बागात के अतबार से, और औलाद इतनी थी माशा अल्लाह कि अपनी ज़िंदगी में 120 बच्चा दफन कर चुके थे और उसके बाद भी 100 से ज़ायद बच्चे थे इनके अपने। अल्लाह, इतने माल औलाद की कसरत, और उम्र भी खूब पाई, 100 साल से ज़्यादा, 91, 92, 93 तीन कौल आया है, 91, 92, 93 हिजरी के अंदर इंतकाल हुआ, किसी भी साल में उलमा का इख्तलाफ, 91 हो 92 हो 93 हिजरी में हो, लेकिन उम्र 100 साल से ज़ायद पाई। कहते हैं कि नबी साहब ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है जिस बात की नस्बत नबी सल्लम अल्लाह की तरफ करें कि अल्लाह फरमाता है कुरान के अलावा, तो हदीस कुदसी होती। अल्लाह फरमाता है यबना आदम, ए आदम का बेटा, हमको और आपको कह रहा है, लो अतैतनी बे कुराबिल अर्द खताया सुम्म लज़कीतनी ला तुशरिक बिल्लाहि शैअन ला अतैतुका बे कुराबिहा मग़फिरत, ए आदम का बेटा अगर तू जमीन भर के भी गुनाह लाया लेकिन एक शर्त है हमारी कि तू मुझसे इस हाल में मिलेगा कि तूने मेरे साथ किसी को शरीक नहीं किया होगा, शैयन किसी चीज़ को अल्लाह की बंदगी में शरीक नहीं किया होगा। मामूली बात आप इसको समझते हैं, जिंदगी में न कलील शिर्क किया होगा, न कसीर शिर्क किया होगा, न कबीर किया होगा, न सगीर किया होगा, न बड़ा किया होगा, न छोटा शिर्क किया होगा। और अगर ऐसा आदमी जमीन भर गुनाह भी लेकर के आएगा तो मैं उसके लिए जमीन भर मगफिरत लेकर आऊँगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको और आपको अपनी तौहीद को पुख्ता करने की तौफीक अता फरमाए। एक बात अहम कह करके मौजू को ख़त्म करना चाहूँगा, वो ये है कि अगर कोई शख्स शिर्क के अलावा बड़ा गुनाह करके मर गया तो भी आपने देखा, ए आदम का बेटा अगर तू इस हाल में आया कि मेरे साथ किसी को शरीक नहीं किया होगा तो ज़मीन भर भी गुनाह लेकर आएगा, मैं तुमको बख्श दूंगा, तो मालूम हुआ कि अगर गुनाह कबीरा भी लेकर के कोई मर गया और शिर्क नहीं किया है तो अल्लाह चाहेगा तो उसको बख्श देगा। मुतज़िला और खवारिज जो गुमराह फ़िरका है वो कहता है मुतज़िला कि बड़ा गुनाह करने के बाद आदमी इस्लाम से निकल जाता है, अगरचे काफिर नहीं होता लेकिन इस्लाम से निकल जाता है, कुफ्र की सरहद में दाखिल नहीं होता लेकिन इस्लाम में भी नहीं रहता, इस्लाम और कुफ्र के दरमियान में हैंगिंग करता है, मंजिलतुम बैनल मंजिलतैन, दो मंजिल कुफ्र और इस्लाम के दरमियान में रहता है, और अगर बगैर तौबा के मर गया तो दायमी जहन्नमी। और खवारिज जो फ़िरका है वो कहता है कि नहीं, बड़ा गुनाह कर गया इस्लाम से निकल गया और बगैर तौबा के मर गया तो हमेशा के लिए जहन्नमी हो गया, अल्लाह अकबर, हरगिज़ नहीं, सिर्फ शिर्क करने वाला दायमी जहन्नमी होगा, शिर्क के अलावा कोई भी गुनाह करके मरेगा, अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा कि वो अल्लाह की मर्ज़ी में चाहे तो माफ़ कर दे चाहे तो अज़ाब दे। हाँ, गुनाह कबीरा करने वाले को अहले सुन्नत वल जमात के उलमा न मोमिन कामिल कहते हैं न काफिर कहते हैं बल्कि फासिक कहते हैं।
मोमिनुन बे ईमान ही व फासिकुन बे मासियत ही। वो मोमिन अपने ईमान की बदौलत है, तौहीद की बदौलत गुनाह कबीरा कैसे फासिक। मोमिन आसी है, गुनहगार मोमिन है लेकिन काफिर नहीं। तो गुनह बड़े गुनाह करने से कोई आदमी काफिर नहीं होता। और दो मिनट का जो वादा किया था कि ला इलाहा इल्लल्लाह के नफा बख्श होने के लिए सात शर्तें उलमा ने लिखी है, कोई भी आदमी कितना ही ला इलाहा इल्लल्लाह रात दिन कहे अगर ये सातों शर्त पूरी नहीं होगी एकदम कोई भी बेनिफिट नहीं है उसको कलमा पढ़ने से। पहली बात यह है कि इस कलमे का माना जाने इल्म हो उसको कलमे का, जाहिल ना रहे। फ़ालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह कहता है जान लो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, पहले ये जान लो क्या कह रहे हो, ये उसको पहले जानो। फर्स्ट ऑफ ऑल जानो कि इस कलमे में कह क्या रहे हो। लोगों से सुना कहते हुए तो कह दिया, क्या कह रहे हो ये समझ के बात करो। इल्म हो, यकीन हो, ज़र्रा बराबर शक ना हो, इखलास हो, तुम्हारा अमल सिर्फ अल्लाह के लिए हो, रियाकारी से पाक हो, सच्चाई हो, गवाही जो देते हो तो जो जबान से बोल रहे हो दिल में भी वही बात हो। मुनाफिकत नहीं हो कि जबान से कलमा पढ़ रहे हो दिल में कुफ्र छुपाए हो, ऐसा नहीं चलेगा। मोहब्बत हो इस कलमे से और अहले तौहीद से मोहब्बत हो। याद रखो कलमे से मोहब्बत का तकादा है, जो कलमा पढ़ता है, जो तौहीद वाला है, जो शिर्क से भागता है उससे दोस्ती करो, जो शिर्क करता है उससे नफरत करो। और इनकियाद तस्लीम करो, अमली तौर पर साबित करो कि तुम अल्लाह के बंदे हो। और इस कलमे को जो कहा है तो इसको कबूल करो, रद्द मत करो, कलमे के तकाजे पर अमल करो, शरीयत को कबूल करो, शरीयत को पर क्रिटिसाइज न करो। ये सात शर्तें इल्म, यकीन, सिद्क, इखलास, मोहब्बत, इनकियाद यानी ताबेदारी और कबूल करना यानी रद्द करना। अल्लाह सुभान व तआला से दुआ है कि इस कलमे का इकरार हमारे लिए सुदमंद बनाए, हम सबको ईमान पर रखे और तौहीद पर अल्लाह ताला हम सबका खात्मा फरमाए और हमारी इस दर्स को अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी मिल्लत इस्लामिया के लिए और गैरों के लिए भी अल्लाह ताला ज़रिया हिदायत और निजात बनाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही वसल्लम।